नहीं इसमें ब्लड टिश्यू प्रोटीन स्टूडेंट्स टुडे वी विल स्टार्ट टिश्यू नेमेटोड्स वी फिनिश द इंटेस्टाइनल नेमेटोड्स एंड टुडे वी विल स्टार्ट टिश्यू नेमेटोड्स एंड टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अ वेरी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिज्म अ वेरी इंपॉर्टेंट पैरासाइट एंड यू हैव टू लिसन केयरफुली टुडे वी विल डिस्कस विचरेरिया बैंक्रॉफ्टी विचरेरिया बैंक्रॉफ्टी कॉजेस फिलेरियासिस Elephantiasis is a striking feature of this disease. Tropical pulmonary eosinophilia is an immediate hypersensitivity reaction to Wuchereria bancrofti in the lungs. So, Wuchereria bancrofti causes filariasis. Filariasis is the disease, and elephantiasis is a striking feature of this disease. So, organism is positive organism is Wuchereria bancrofti. The disease is filariasis, and the disease manifestation or the symptoms or the sign is elephantiasis, which is a very striking feature. And as the name shows, elephantiasis actually resembles the skin of elephant or the giant foot or the giant legs of elephants. So, beta, aise features ho jate hain isme. मैं आपको पिक्चर्स में भी बताऊंगी आगे कि बिल्कुल ऐसा लगता है कि दिस इज अ लेग ऑफ एलिफेंट. सो एक्चुअली इसमें क्या होता है बेटा कि लिम्फ नोड्स ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है, लिम्फेटिक ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है. जब लिम्फेटिक ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है तो साइज बहुत इंक्रीज हो जाता है लेग्स का. ठीक है, सो द विचरेरिया बैंक्रॉफ्टी कॉजेस फिलेरियासिस. एलिफेंटियासिस इज अ स्ट्राइकिंग फीचर एंड ट्रॉपिकल Pulmonary eosinophilia is an immediate hypersensitivity reaction to Wuchereria bancrofti in the lungs. बेटा, मैंने आपको बताया था कि जब भी हम पैरासाइटोलॉजी पढ़ते हैं तो जब भी पैरासिटिक मैनिफेस्टेशन है, whenever there is a parasitic manifestation, eosinophilic count will raise. In the bacterial infections or in the viral infections, mostly WBC count is raised. And in WBC count mostly neutrophilic count is raised, but in parasitic manifestation or in parasitic infestation, the eosinophilic count is raised. So, tropical pulmonary eosinophilia is an immediate hypersensitivity reaction. What are the important properties of Wuchereria bancrofti?
humans are the only host. As we discussed in the previous nematodes, in the intestinal nematodes, I told you humans are the definitive and the only host of nematodes. Humans are infected when the female mosquito, especially Anopheles and Culex species, deposit infective larvae on the skin by biting. So, beta, kya hai? Ke Wicheria ventropti ka jo host hai, the definitive host is humans, but the vector is female mosquito, especially Anopheles and Culex species. They deposit infective larva on the skin while biting. The larva penetrates the skin, enters a lymph node, and after 1 year, mature to adults. That produces microfilary. Microfilary are actually the non-infective larva. So humans are infected by the bite of the mosquito, and this disease is mostly present in the African countries or in the tropical areas where the mosquitoes are in large numbers. So humans are infected when the female mosquito bite. Plasmodium mein bhi jab humne padha tha to beta usme bhi Anopheles mosquito ki wajah se jo hai wo Plasmodium malaria aur Plasmodium falciparum jo hai wo deposit hota tha. So isme kya hai beta? फीमेल मॉस्किटो की वजह से जो जिसका नाम या तो एनोफिलीज होगा या कलेक्ट स्पीशीज में से होगी, उसकी वजह से बेटा वो क्या डिपॉजिट करेगी? इन्फेक्टिव लार्वा ऑन द स्किन. द लार्वा पेनिट्रेट्स द स्किन, एंटर्स अ लिम्फ नोड, एंड आफ्टर 1 year इट मैच्योर्स टू एडल्ट्स दैट प्रोड्यूसेस माइक्रोफिलेरी. So the infective larva is deposited on the skin. It will go to the lymph nodes. वहाँ पे वो reside करेगा, and then it will convert themselves into the adult form. An adult form will remain there for one, and the larva penetrates the skin, enter the lymph node, and after 1 year mature to adults. That produces microfilary. So the larva will go to the lymph node. It will reside there, and after 1 year, it will convert itself into adult and produces microfilary. जब वो adult form में convert हो जाएगा, तो बेटा वो भी larva produce करेगा, but these larvas are very tiny. That's why they are called microfilary, and these larvas are actually non-infective. These circulate in the blood chiefly at night and are ingested by biting mosquito. Within the mosquito, the microfilary produce infective larva that are transferred with the next bite. Humans are the only definitive host. As I told you, humans are the only host of Wicheria ventropti. So, सबसे पहले क्या हुआ बेटा? Mosquito ने bite किया, infective larva जो है वो skin में deposit हुआ. Infective larva ने अब कहाँ पे जाना है? It will go to the lymph node. वहाँ पे reside करेगा 1 year तक. Then it will convert itself into adult form. जब adult form में convert हो जाएगा तो बेटा then it will produce a microfilary, which are the non-infective larva. अब non-infective larva जो है it will go to the bloodstream. अब जब दोबारा याद रखना, जब दोबारा mosquito bite करेगा वो it will take the meal, और जब blood meal वो लेगा तो उसके अंदर इस time क्या present है? Microfilary, which are actually the non-infective host. Within the, अब क्या होगा बेटा? मॉस्किटो के अंदर ये माइक्रोफिलेरी जो है, they are the non-infective larva, they will convert themselves into the infective larva. अब जब वो infective larva में convert हो जाएंगे तो मॉस्किटो, then they will go to the mouth of the mosquitoes. तो वो जब next bite में, next time bite करेगा humans को, तो वो फिर क्या करेगा? वो deposit करेगा infective larva. तो सबसे पहले ह्यूमन आर इन्फेक्टेड विद द फीमेल मॉस्किटो. फीमेल मॉस्किटो की स्पीशीज क्या हो सकती है? एनोफिलीज भी हो सकती है, कल स्पीशीज में से भी हो सकती है. डिपॉजिट द इन्फेक्टिव लार्वा ऑन द स्किन. ह्यूमंस को जब बाइट करेगा मॉस्किटो तो क्या डिपॉजिट करेगा? इट विल डिपॉजिट द इन्फेक्टिव लार्वा. दिस इन्फेक्टिव लार्वा विल गो टू द लिम्फ नोड, रिजाइड देयर, and after 1 year it will convert into the adult form, and this adult form then releases
माइकोफिलेरी विच आर नॉन इन्फेक्टिव लार्वा, एडल्ट ने आप नॉन इन्फेक्टिव लार्वा प्रोड्यूस किए, दे विल गो टू द ब्लड स्ट्रीम, और अब ब्लड में ह्यूमंस के क्या प्रेजेंट है, नॉन इन्फेक्टिव लार्वा. अब जब दोबारा मॉस्किटो बाइट करेगा, देन इन द मिड गट ऑफ द मॉस्किटो दीज नॉन इन्फेक्टिव लार्वा विल कन्वर्ट देमसेल्व्स इनटू इन्फेक्टिव लार्वा एंड गो टू द पेरेंट्स ऑफ द मॉस्किटो, एंड इन द नेक्स्ट बाइट दिस मॉस्किटो विल ट्रांसमिट दिस इन्फेक्टिव लार्वा टू द ह्यूमन. तो बेटा इस तरह साइकिल जो है वो कॉन्टिन्यू होता है. This mosquito injects the infective larva or the अगर आपको नजर आ जाए बेटा तो mosquito bites and infective larva enters the skin and from the skin they will go into the lymph nodes. The infective larva will reside there till 1 year and it converts themselves into adult form in the lymphatics, and from the lymphatics they will go the adult form release the microfilary which are non-infective larva, and then these non-infective larva microfilary go to the lymph nodes from the lymphatic channels to the blood vessels and they are again present in the blood. So mosquito and this from this mosquito bite infective larva is transmitted to humans, then this infective larva go to the lymph nodes in the lymphatics and will stay there for 1 year, convert themselves into adult form, and from this adult form they release the microfilary. This is adults in the lymphatics. Adults produce microfilary that goes into the lymph nodes, lymphatic channels, and these microfilary, these are the non-infective larva, will go to the bloodstream, and mosquito takes a blood bead and injects the microfilary. अब क्या है बेटा, mosquito के अंदर life cycle शुरू हो जाए. Microfilary sheds the sheet. Penetrate mosquito midgut and migrate to the thoracic muscles. Microfilary L1 larva will convert themselves into infective larva, which is L3, and migrate to the head and mosquito's proboscis, which is the pharynx of the mosquito. And then this infective larva will transmit it to the human from the next mosquito bite. तो बेटा क्या हुआ, इन्फेक्टिव फॉर्म और माइक्रो इन्फेक्टिव लार्वा आर ट्रांसमिटेड फ्रॉम द मॉस्किटोज टू द ह्यूमन स्किन, दे विल गो टू लिम्फ नोड्स, रिमेन देयर फॉर 1 year, कन्वर्ट देमसेल्व्स इनटू द एडल्ट्स, एंड एडल्ट्स देन रिलीज द माइकोफिलेरी फ्रॉम दे गो टू द फ्रॉम द लिम्फेटिक चैनल्स टू द ब्लड स्ट्रीम, एंड फ्रॉम द ब्लड स्ट्रीम When the mosquito takes the blood meat, microfilary are transmitted from the humans to mosquitoes, and in the mosquito microfilary will convert themselves into the infective larva, and then they are transmitted again from the mosquito to the humans by the next mosquito bite. Now comes the pathogenesis and clinical findings. Adult worms in the lymph nodes cause inflammation that eventually obstructs the lymphatic vessels, causing edema. Adult worms jo hain beta, as I told you, they are present in the lymph nodes. Infective larva go to the lymph nodes, remain there, and convert themselves into the adult worms. And the adult worms in the lymph nodes cause inflammation that eventually obstructs the lymphatic vessels, causing edema. Maine aapko bataya tha beta. ये वो जो रेरिया बेंट्रोफ्टी का एक बहुत स्ट्राइकिंग फीचर है, विच इज एलिफेंथियसिस. तो होता क्या है एक्चुअली बेटा, कि जब एडल्ट फॉर्म जो है वो प्रेजेंट होती है लिम्फ नोड्स में, देन इट विल इट इवेंचुअली ऑब्स्ट्रक्ट्स द लिम्फ नोड्स, ऑब्स्ट्रक्ट्स द लिम्फ नॉट द लिम्फ नोड्स ऑब्स्ट्रक्ट द लिम्फेटिक वेसल्स, कॉजिंग एडिमा. तो जब लिम्फेटिक वेसल्स को ऑब्स्ट्रक्ट कर देगी, लिम्फेटिक ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगी, तो बेटा क्या होता है एडिमा. Massive edema of the lungs of the legs is called elephantiasis.
नोट दैट माइक्रोफिलेरी डोंट कॉज सिम्टम्स. याद रखना बेटा, माइक्रोफिलेरी की वजह से सिम्टम्स नहीं होते. सिर्फ और सिर्फ सिम्टम्स जो है वो बेटा दे आर डिवेलप होंगे एडल्ट फॉर्म्स की वजह से. ठीक है, एडल्ट फॉर्म जो है उसकी वजह से लिम्फेटिक ऑब्स्ट्रक्शन भी होगी और एडिमा भी होगा. माइक्रोफिलेरी विच आर नॉन इन्फेक्टिव लावा विल नॉट कॉज एनी सिम्टम. अर्ली इन्फेक्शन आर मोस्टली एसिम्टोमेटिक, लेटर फीवर, लिम्फेंजाइटिस एंड सेलुलाइटिस विल डिवेलप. सबसे पहले बेटा मोस्टली द इन्फेक्शन आर एसिम्टोमेटिक बट लेटर ऑन फीवर विल डिवेलप. फीवर ड्यू टू द मैसिव इन्फ्लेमेशन. लिम्फेंजाइटिस इज द इन्फ्लेमेशन ऑफ द लिम्फेटिक vessels and cellulitis, as I told you, cellulitis is the inflammation of the skin and the subcutaneous tissues. Eventually, gradually the obstruction leads to edema and fibrosis of the lungs and genitalia, especially the scrotum. So, beta, सबसे पहले क्या हुआ कि जब adult forms जो हैं, they are present in the lymph nodes, they will obstruct the lymph nodes. And when they obstruct the lymph nodes and obstruct the lymphatic vessels, and when the lymphatic vessels are obstructed, they will cause edema. And massive edema of the leg is called elephantiasis. Note that microfilary don't cause symptoms. Yaad rakhna beta, microfilary, which are non-infective larvae, micro larvae are not responsible for any sign and symptoms. Only adult form causes sign and symptoms. Early infections are mostly asymptomatic, but fever, myalgia, lymphangitis, and cellulitis develop further on. Gradually, the obstruction of the legs, obstruction of the lymphatic vessels leads to edema and fibrosis of the legs, genitalia, and especially the scrotum. Elephantiasis occurs mainly in patients who have been repeatedly infected over a long period of time. Elephantiasis, beta, har ek mein develop nahi ho jata. सिर्फ उन लोगों में डेवलप होता है जो लोग बहुत रिपीटेड, जिनको विचुरेरियम एंट्रोप्टी का इंफेक्शन हो रहा हो बार बार, जिसमें एडल्ट फॉर्म जो है वो बार बार जो है वो लिम्फेटिक वेसल्स को ऑब्स्ट्रक्ट कर रही हो. ठीक है, तो एलिफेंथियसिस उन लोगों में, एलिफेंथियसिस जो है बेटा, इट इज अ वेरी स्ट्राइकिंग फीचर, बट इट विल डेवलप ओनली इन दोज पेशेंट्स विच आर रिपीटेडली इंफेक्टेड विद द विचुरेरियम एंट्रोप्टी. Tourists who typically are infected only once don't get elephantiasis. Tourists, क्योंकि बेटा एक ही दफा जाएंगे tropical areas में mostly, and then after their visit they will come back to their homeland. तो बेटा वो उन लोगों में elephantiasis develop नहीं होगा. Elephantiasis उन लोगों में develop होगा जो वहाँ के residents हैं, tropical areas के residents हैं, African countries के residents हैं, जहाँ पे mosquitoes जो हैं, malaria बहुत common है. और ये सारे के सारे जो टिश्यू निमेटोड्स हैं वो वहाँ पे बहुत कॉमन है. ठीक है, और जैसे लिशमेनिया मैंने आपको बताया था, लिशमेनिया का वेक्टर क्या था बेटा, सैंड फ्लाई, और वो भी मैंने आपको बताया था अफ्रीकन कंट्रीज और ट्रॉपिकल एरियाज में होता है. ठीक है, टूरिस्ट विल नॉट डिवेलप एलिफेंथियसिस बिकॉज दे विल ओनली बी इन्फेक्टेड वंस और ट्वाइस. So elephantiasis will develop in those patients which have been repeatedly infected. मैं आपको पहले बेटा पिक्चर दिखा दूँ. This is what elephantiasis is all about. ये देख रहे हैं आप बेटा, बिल्कुल अपेयरेंस कैसे है स्किन की, लेग्स की, जैसे ये लेग ही एलिफेंट की हो. ठीक है, तो this manifestation is called elephantiasis, and this is due to the lymphatic obstruction of the lymphatic vessels. Lymphatic obstruction due to the adult forms. Lymphatic vessels जो हैं बेटा जब obstruct कर देते हैं adult forms repeatedly, then elephantiasis will develop. Edema इतना ज़्यादा होना शुरू हो जाता है बेटा कि आप देख रहे हैं कि leg की appearance क्या है. Wolbachia species are rickettsia-like bacteria and found intracellularly within the filaria nematodes such as Wuchereria and Onchocerca. Beta, Wuchereria and Onchocerca species jo hain, they are actually nematodes. So nematodes ke andar beta Wolbachia species which are rickettsia-like bacteria. Ab Wuchereria
और ऑन्कोसर्का विच आर पैरासाइट्स, उनके अंदर वल्बेचिया स्पीशीज जो है वो प्रेजेंट होती है इंट्रासेलुलरली, एंड बट इज वल्बेचिया, वल्बेचिया आर एक्चुअली बैक्टीरियल रिकेट्सिया लाइक बैक्टीरिया. तो वुचेरेरिया एंड ऑन्कोसर्का हैव इंट्रासेलुलरली वल्बेचिया लाइक स्पीशीज एंड वल्बेचिया स्पीशीज विच आर रिकेट्सिया लाइक बैक्टीरिया. रिकेट्सिया में आपने आप बेटा पढ़ा था ना, दे आर इंट्रासेलुलर बैक्टीरिया. बेटा इसी तरह क्या है कि बुचरेरिया और ऑन्कोसर्का में इंट्रासेलुलरली प्रेजेंट होते हैं वोल्बेचिया स्पीशीज. वोल्बेचिया रिलीज एंडोटॉक्सिन लाइक मॉलिक्यूल्स दैट आर थॉट टू प्ले अ रोल इन द पैथोजेनेसिस ऑफ बुचरेरिया एंड ऑन्कोसर्का इंफेक्शन. बेटा वोल्बेचिया क्योंकि क्या है, दे आर प्रेजेंट विद इन द बुचरेरिया एंड ऑन्कोसर्का, एंड वोल्बेचिया स्पीशीज आर एक्चुअली रिकेट्सिया लाइक बैक्टीरिया. बेटा जो वल्बेचिया स्पीशीज जो कि प्रेजेंट है विद इन द बुचरेरिया स्पीशीज, दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर रिलीजिंग द एंडोटॉक्सिन लाइक मॉलिक्यूल एंड दे आर थॉट टू प्ले अ रोल इन द पैथोजेनेसिस. ये कहा जाता है बेटा कि बुचरेरिया के अंदर जो वल्बेचिया स्पीशीज हैं दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द पैथोजेनेसिस. एविडेंस उसका इस तरह है बेटा कि एविडेंस ऑफ दिस इंक्लूड्स द व्यूज ऑफ डॉक्सीसाइक्लिन which kills the Wolbachia, resulting in reduction of the inflammatory response to a nematode infection. जब बेटा हम patient को doxycycline देते हैं ना, it will kill the Wolbachia species which are present within the Wuchereria species. तो बेटा क्या होता है कि जब doxycycline kill कर देती है ना Wolbachia को, तो inflammatory response जो है वो बहुत कम हो जाता है. Evidence of this includes the use of doxycycline which kills the Wolbachia species which are present within the Wuchereria bancrofti results in the reduction of the inflammatory response to the nematode infection. Tropical pulmonary eosinophilia is common, which is characterized by coughing, wheezing, especially at night. ट्रॉपिकल इयोसिनोफिलिया में एक्चुअली क्या होगा, देर विल बी इंक्रीज इयोसिनोफिलिक काउंट इन द पल्मोनरी एंड टिश्यूज एंड इन द एक्सुडेटिव फ्लूइड देर विल बी इंक्रीज इयोसिनोफिलिया विच इज करेक्टराइज बाय कंसोलिडेशन कफिंग वीजिंग स्पेशली एट नाइट. दीज सिम्टम्स आर कॉज बाय माइकोफिलेरिया इन द लंग दैट इलिक्ट एन इमीजिएट हाइपरसेंसिटिविटी रिएक्शन करेक्टराइज बाय High immunoglobulins, IgE concentration and eosinophilia. याद रखना बेटा कि parasitic infections में antibodies जो raise होती हैं, they are mostly IgE antibodies and the WBC count which is raised is mostly eosinophilic count. So the lymph node obstruction is due to the adult form and the pulmonary eosinophilia is due to the microfilary. ठीक है, जो एलिफेंटियासिस या एडिमा है इट इज कॉज्ड बाय द एडल्ट फॉर्म वेयर एज द पर्मनरी इयोसिनोफिलिया इज कॉज्ड बाय द माइकोफिलेरिया. लैब डायनोमोडल, ये बेटा हमने पिक्चर देख ली है. ठीक है, थिक ब्लड स्मेयर्स टेकन फ्रॉम द पेशेंट एट नाइट रिवील्स माइकोफिलेरिया. जब बेटा हमने डायग्नोज करना हो, मोस्टली हम ऐसे केसेस को क्लिनिकली ही डायग्नोज करते हैं. पेशेंट जब आपके पास आता है तो उसमें बहुत ज्यादा एडमेटस स्किन होती है. ठीक है, और एलिफेंथियसिस इज अ वेरी स्ट्राइकिंग फीचर, दिस इज प्रेजेंट इन द अफ्रीकन कंट्री. तो वी हाउ यू विल डायग्नोज, यू विल टेक द ब्लड सैंपल एट नाइट एंड व्हेन यू मेक द थिक ब्लड स्मेयर, थिक एंड थिन ब्लड स्मेयर बेटा हम पढ़ चुके हैं मलेरिया में. ठीक है, व्हेन यू विल मेक द थिक ब्लड स्मेयर इट विल रिवील द माइकोफिलेरिया. जब हम उसे अंडर माइक्रोस्कोप देखेंगे थिक ब्लड स्मेयर को, तो यू विल फाइंड द माइकोफिलेरिया. सीरोलॉजिकल टेस्ट आर नॉट यूजफुल. ट्रीटमेंट, डाइएथाइल कार्बामाजीन इज इफेक्टिव ओनली अगेंस्ट द माइकोफिलेरिया. नो ड्रग थेरेपी फॉर एडल्ट फॉर्म इज अवेलेबल. सिर्फ और सिर्फ बेटा जो माइन्यूट लार्वाज हैं विच आर नॉन इफेक्टिव लार्वाज माइकोफिलेरिया, दे आर किल्ड बाय डाइएथाइल कार्बामाजीन. But there is no drug which is responsible for the destruction of the adult form. So adult forms ko kill karne ke liye koi drug therapy nahi hai. Isiliye beta jab patients bar bar infect hote jate hain to
तो उसकी वजह से एलिफेंटियसिस हो जाता है बिकॉज देयर इज नो ड्रग थेरेपी फॉर द एडल्ट वॉर्म. एंड एडल्ट वॉर्म्स एज आई टोल्ड यू अगेन एंड अगेन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर कॉजिंग द एलिफेंटियसिस. एडल्ट वॉर्म्स जो है वो ऑब्स्ट्रक्ट करते हैं लिम्फेटिक वेसल्स को. माइकोफिलेरिया विल नॉट कॉज एनी सिम्टम्स बट जस्ट माइकोफिलेरिया आर रिस्पॉन्सिबल फॉर कॉजिंग द पल्मोनरी ईयोसिनोफिलिया. दे आर नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर कॉजिंग एनी एडिमा. हाउ यू विल प्रिवेंट? बिल्कुल उसी तरह जिस तरह मलेरिया को हमने प्रिवेंट करना. प्रिवेंशन इन्वॉल्व्स मॉस्किटो कंट्रोल विद इंसेक्टिसाइड्स एंड यूज ऑफ द प्रोटेक्टिव क्लोथिंग, मॉस्किटो नेटिंग एंड रिपेलेंट. तो वी फिनिश्ड मुचेरिया. एनी क्वेश्चंस बच्चों? एनी क्वेश्चंस? इफ यू हैव एनी क्वेश्चन बेटा यू कैन आस्क इन योर चैट बॉक्स. अटेंडेंस के अलावा भी बेटा कोई बात हो जाती है आप लोग मुझे बताएं कोई क्वेश्चन है. ओके जस्ट अ मिनट. इज इट पॉसिबल मॉस्किटो ट्रांसमिट इन्फेक्टिव लार्वा एंड इंजेक्ट्स माइकोफिलेरी इन द सेम बाइट? नो बेटा. व्हेन एवर द मॉस्किटो बाइट्स इट विल ट्रांसमिट द इन्फेक्टिव लार्वा. इन्फेक्टिव लार्वा देन गो टू द लिम्फ नोड. वहां पे बेटा उसे एक साल तक रहना है फिर वो कन्वर्ट करेगा अपने आप को एडल्ट फॉर्म में. फिर एडल्ट फॉर्म रिलीज करेगा माइकोफिलेरी एंड माइकोफिलेरी फिर नेक्स्ट बाइट में मॉस्किटो में ट्रांसमिट होगा. ठीक है. इट विल इट इज नॉट पॉसिबल बिकॉज इन्फेक्टिव लार्वा गो टू द लिम्फ नोड्स. दे रिजाइड देयर एक साल तक रहेगा वहां पे फिर वो कन्वर्ट करेगा अपने आप को एडल्ट फॉर्म में. एडल्ट फॉर्म रिलीज करेगा माइकोफिलेरी. माइकोफिलेरी जो है वो लिम्फेटिक वेसल्स से ब्लड में आएंगे और देन दे विल ट्रांसमिट टू द नेक्स्ट बाइट. अच्छा बेटा डॉक्सीसाइक्लिन का क्या रोल है? डॉक्सीसाइक्लिन का बेटा रोल ये है कि एज आई टोल्ड यू कि फुचरेरिया बैंक्रॉफ्टी जो है ना बेटा उसके अंदर ये अज्यूम किया जाता है कि वोल्बेचिया स्पीशीज प्रेजेंट होती है इंट्रासेलुलरली. मींस अ बैक्टीरिया वोल्बेचिया इज अ बैक्टीरिया. बैक्टीरिया विद इन द पैरासाइट. पैरासाइट कौन है? फुचरेरिया. तो वोल्बेचिया इज अ बैक्टीरिया which is present within the Wuchereria bancrofti. और हम ये assume करते हैं कि Wolbachia is responsible for the pathogenesis. वो endotoxin-like molecules बनाता है और वो responsible है Wuchereria bancrofti के सारी pathogenesis और disease symptoms Wolbachia की वजह से आते हैं. तो बेटा जब हम doxycycline देते हैं ना तो वो Wolbachia species जो है ना वो kill हो जाती हैं. जब वो Wolbachia species kill हो जाती हैं तो वो inflammation वहाँ पे नहीं होती. तो patients जो है वो उनकी इन्फ्लेमेशन कम हो जाती है साइन सिम्टम्स बेहतर हो जाते हैं. ये रोल है. एक्चुअली रोल क्या है कि डॉक्सीसाइक्लिन किल करती है वोल्बेचिया स्पीशीज को जो कि प्रेजेंट है विद इन द वुचेरिया बैंक्रॉफ्टी. अज्यूम किया जाता है कि वोल्बेचिया स्पीशीज की वजह से वुचेरिया बैंक्रॉफ्टी के साइन एंड सिम्टम्स आते हैं. ठीक है. वुचेरिया बैंक्रॉफ्टी के साइन एंड सिम्टम्स किसकी वजह से आते हैं? वोल्बेचिया की वजह से. जब आप डॉक्सीसाइक्लिन देते हो तो वो किल करती है वोल्बेचिया स्पीशीज को. जब वोल्बेचिया स्पीशीज किल हो जाती है तो इन्फ्लेमेशन कम हो जाती है. हाँ जी जस्ट अ मिनट. एनी क्वेश्चंस? शाबाश शाबाश पूछो बच्चों. तो बेटा क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट आपका लाइफ साइकिल अबाउट द पैथोजेनेसिस. कुछ चीजें आपने याद रखनी है. एलिफेंथियसिस इज द क्लिनिकल. एलिफेंथियसिस इज द स्ट्राइकिंग फीचर. इट इज अ साइन. डिजीज नहीं है वो, साइन है. डिजीज इज फिलेरियसिस. ऑर्गेनिज्म इज वुचेरिया बैंक्रॉफ्टी. वुचेरिया बैंक्रॉफ्टी इज एन ऑर्गेनिज्म
फिलेरियसिस इज द डिजीज एंड एलिफेंटियसिस इज द साइन. ठीक है, ये याद रखना. जैसे आपसे पूछा जाता है व्हाट इज अ पॉजिटिव एजेंट, पॉजिटिव एजेंट इज बुचेरिया बैनक्रॉप्टी. व्हाट इज योर डायग्नोसिस, डायग्नोसिस इज फिलेरियसिस एंड साइन और साइन इज एलिफेंटियसिस. मोस्टली एलिफेंटियसिस का सिनेरियो आता है. ठीक है, इंशाल्लाह ऑन मंडे एंड ट्यूजडे वी विल डिस्कस द सिनेरियोस. हम सिर्फ और सिर्फ पैरासाइटोलॉजी के सिनेरियोस करेंगे ताकि आपको बहुत अच्छे से ओवरव्यू मिल जाए, आप लोगों को पता चले कि क्वेश्चंस कैसे आएंगे. इंशाल्लाह ताला ऑन मंडे एंड ट्यूजडे वी विल हैव अ रिवीजन क्लासेस ऑफ पैरासाइटोलॉजी, हम सिनेरियोस डिस्कस करेंगे. ठीक है बच्चों, और एक बात और याद रखनी है, एडल्ट फॉर्म की वजह से एडिमा होता है. एलिफेंटियसिस इज ड्यू टू द एडल्ट फॉर्म, इट इज नॉट ड्यू टू माइक्रोफ्लेज. ओके बेटा, एनी मोर क्वेश्चंस और आई हैव और शुड आई फिनिश? एनी मोर क्वेश्चंस? ओके बेटा, थैंक यू वेरी मच. ओके बेटा, थैंक यू.